भजन की बैठक में जो हमारे कानों में घंटे और शंख की आवाज़ आती है, तो क्या वो परमात्मा के घर से आती है? साथ संगत जी, जब हम सिमरन करने के बाद हम भजन की बैठक में बैठते हैं और जो आवाज़ें हमें सुनाई देती हैं, जैसे घंटे की आवाज़ सुनाई देना या शंख की आवाज़ सुनाई देना, ये आवाज़ें हमारे कानों में गूंजती हैं, तो क्या ये आवाज़ें परमात्मा के घर से यानी सचखंड से, सतलोक से आती हैं? इसलिए इसे जानने से पहले हम आपको पहली पातशाही श्री गुरु नानक देव जी के समय की एक कथा सुनाते हैं। साथ संगत जी, आइए सुनते हैं। कहते हैं, एक दिन गुरु साहब जी अपने नित्य कार्य करते हुए सुबह सुबह प्रातःकाल वेई नदी में स्नान करने के लिए गए और उन्होंने अपने कपड़े अपने सेवादारों को उतार कर दे दिए और वेई नदी में गोता लगाने चले गए। और जैसे ही उन्होंने वेई नदी में गोता लगाया तो वो बाहर नहीं आए, वो अलोप हो गए। और फिर जब काफ़ी समय हो गया और जब वो वेई नदी से बाहर नहीं आए तो ये देखकर सभी सेवादार घबरा गए और दौड़कर सभी सेवादार नवाब दौलत खान और भाई जयराम जी के पास पहुंच गए और फिर उन्होंने सारी बात बताई और ये सुनकर वो भी घबरा गए। और फिर सभी उस नदी पर गए और ढूंढने लगे, मगर फिर भी गुरुजी का कुछ भी पता नहीं लगा। लोग दिन रात लगे रहे गुरुजी को ढूंढने के लिए। सभी लोग थक हार कर बैठ गए, मगर किसी को भी गुरुजी का कुछ भी पता नहीं लगा। और कहा जाता है कि जब 3 दिन गुजर गए तो फिर सतगुरु जी खुद ही उस वेई नदी से बाहर आ गए और फिर वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो गई थी। तो आप जी ने सभी को दर्शन दिए और निहाल किया। फिर सभी ने जब गुरुजी को देखा तो रोने लग गए और उनके दर्शन करके धन्य हो गए। और फिर सभी ने सतगुरु जी से इस रहस्य को जानने के लिए बेनती की। तो फिर सतगुरु जी कहने लगे कि जब उन्होंने इस नदी में गोता लगाया तो वो इस नदी से सीधे उस परमात्मा के पास सचखंड में सतलोक में पहुंच गए। और फिर जब वहाँ पर आप जी पहुँच गए तो आप जी को परमात्मा ने आज्ञा दी और सतगुरु जी से कहा कि तुम इस मृत्यु लोक में जाओ और वहाँ जाकर प्रेम भक्ति पैदा करो लोगों के अंदर और सत्य का प्रचार करो। और फिर उस समय सतगुरु जी ने एक शब्द का उच्चारण किया और फिर उसके बाद उन्होंने प्रसन्न होकर एक अकाल पुरख निरंकार का गुरु मंत्र दिया, जिसे कहते हैं एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निरभव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सेभंग गुर प्रसाद। और कहा कि जाओ और कलयुग में इस नाम का जाप करो और जितना लोग इस नाम का जाप करेंगे तो उतना ही वो इस कलयुग से बचे रहेंगे। इसलिए साथ संगत जी, ये सतलोक में सचखंड में पहुँचे हुए पहली पातशाही जी की कथा थी कि किस तरह से गुरु नाम के साथ जुड़कर इस कलयुग में हम सुखी रह सकते हैं। और जो हमारे कानों में घंटे और शंख का रूप लेकर शब्द धुन बजती है, तो अब इसके बारे में चर्चा करते हैं। इसलिए हमने देखा है कि मंदिरों में घंटे बजाए जाते हैं और गिरजाघर में घंटा बजाया जाता है और गुरुद्वारे में पहले शंख बजाए जाते थे और नगारे बजाए जाते थे और अभी भी बजाए जाते हैं। क्योंकि अगर खोज करेंगे तो फिर ही पता चलेगा कि सभी धर्मों में इस तरह के शंख और घंटे बजाए जाते हैं। और कहा जाता है कि ये जो घंटे बजाए जाते हैं
तो ये सभी बाहरी तौर पर बजाए जाते हैं, और जो हमारे अंतर में घंटे बजते हैं, जो हमारे अंतर में शंख बजते हैं, तो उन्हीं की ये नकल है जो कि बाहर दोहराई जाती है। इसलिए जो पहुँचे हुए संत महात्मा हैं, जैसे कि हमने कथा सुनाई पहली पातशाही श्री गुरु नानक देव जी महाराज की, कि वही नदी में उन्होंने डुबकी लगाई और वहाँ से वो सीधे सचखंड पहुँच गए। तो इसी तरह फिर चाहे धर्म कोई भी रहा हो, तो सभी संत महात्माओं ने अपने खुद के अंदर जाकर जब भक्ति के उस चरम बिंदु तक पहुँच गए, तो फिर उन्होंने अपने अंदर क्या पाया? उन्होंने पाया कि यहाँ पर शंख बजते हैं, यहाँ पर घंटे बजते हैं, और यहाँ ज्योति दिखाई देती है, और यहाँ पर प्रकाश, और फिर सभी कुछ उन्होंने बाहर बताया। अंदर तो जाकर इतना कुछ नहीं देख पाते, तो फिर हमने ये सब बाहर ही करना शुरू कर दिया। अब आप देखो कि जैसे मंदिर है, गुरुद्वारे हैं, मस्जिद हैं, जहाँ गिरजाघर हैं, बना हुआ है, और इन सभी में गुंबद है, और जो हमारा ये सिर है, तो ये भी तो एक गुंबद की तरह ही है। और फिर जैसे वहाँ आवाज़ें आती हैं, तो यहाँ भी आवाज़ें आती हैं, यहाँ भी शंख, यहाँ भी प्रकाश, और यहाँ भी घंटे बजते हैं। और ये तो गुरुओं ने बनाए थे हमें समझाने के लिए, मगर हम हैं कि इन्हीं से जुड़कर रह गए। और अंतर में ये शंख और घंटे की आवाज़ें और ये ज्योति का प्रकाश किन लोगों को दिखाई देते हैं? जिन्होंने अपने इस ख्याल को इन 9 द्वारों से निकालकर उस सचखंड तक, उस सतलोक तक, उस 10वें द्वार तक पहुंच जाते हैं, और अपने ध्यान को एकाग्रचित करके यहाँ बैठ जाते हैं। तो उन्हें ही ये सब कुछ दिखाई देता है और सुनाई भी देता है। अब जैसे अनहद शब्द की जो आवाज़ें धुनें हैं, तो वो दर्जे बेदर्जे बहुत सारी होती हैं। अगर हम आपको उन आवाज़ों के बारे में बताएंगे, तो फिर मन कल्पनाएं करने लग जाएगा। और ऐसा नहीं है कि इसे सुनने के बाद हम खुद प्रैक्टिस करें कि इसे सुने। इसलिए सबसे पहले, जैसे हमने कहा कि कोई साधक भजन बंदगी कर रहा है और अपने आप को इन 9 द्वारों से खाली करके ऊपर बैठा हुआ है, यानी ऊपर चढ़ाई कर रहा है और सब कुछ भूल गया है। क्योंकि हमने पहले भी आपको कई बार बताया है कि भजन के दौरान व्यक्ति सब कुछ भूल जाता है, तो फिर उसे अनहद शब्द की अनेक प्रकार की धुनें सुनाई देती हैं। और फिर जैसे जैसे वो आगे की तरफ बढ़ता जाता है, तो फिर ये आवाज़ें सुनाई देती चली जाती हैं और ज़्यादा स्पष्ट तरह पर सुनाई देती हैं। अब जैसे घुंघरू की आवाज़ें आती हैं, घुंघरू बाजे यह मन लागे, तो जम कहाँ करे मोस्यूं आगे। ये पहली पातशाही श्री गुरु नानक देव जी महाराज की वाणी है। आप जी फरमा रहे हैं कि घुंघरू बाजे यह मन लागे। जब मन लग जाता है तो फिर ये घुंघरू बजते हैं। और ये ऐसे नहीं हैं कि जैसे हम बाहरी तौर पर देखते हैं, सुनते हैं, तो ये वो नहीं है। ये हैं जो कि हमें भक्ति मार्ग पर सफल होने पर ही सुनाई देते हैं। तो फिर घुंघरू बजते हैं, घंटा बजता है, घंटे की आवाज़ स्पष्ट सुनाई देती है। घंटा जाका सुनिए चौहों कंठ, आसन जाका सदा बैकुंठ। इसलिए जिसका आसन, जिसने धुनी लगाई हुई है, बैकुंठ यानी कि इन 9 द्वारों से ऊपर उठकर अपने ख्याल को 9 द्वारों से निकालकर, तो वही इन आवाज़ों को, घंटे की आवाज़ को, धुन को सुनता है। फिर उसे शंख की आवाज़ सुनाई देती है। पंच शंख निर्मायल बाजे, धुल के चवर शंख घन बाजे।
तो भाई, जो समझाया जा रहा है तो इससे ज़्यादा और क्या समझा सकते हैं कि जैसे घुंघरू बजता है, घंटे की आवाज़ सुनाई देती है, शंख की आवाज़ें सुनाई देती हैं, और जैसे तबला बजता है, मृदंग बजता है, रबाब बजता है, जो बाहर बजते हैं तो ये सभी अंदर सुनाई देते हैं। एक होता है बाज सिंगी, कहते हैं उसकी इतनी मस्त आवाज़ होती है, आपने कभी बाहर सुनी है तो आंखें बंद करके सुनो तो ऐसा लगता है कि इससे सुंदर कोई आवाज़ है ही नहीं। शक्ति और हमारी आत्मा पूरी तरह से इस आवाज़ में खो जाती है। और फिर आगे तुर की आवाज़ सुनाई देती है, नौसर तुमर दसवें पूरे, ते अनहद सुन बजावन तुरे। तो इस वाद की बड़ी चर्चा की गई है। और जब और आगे जाएंगे तो रुंझुन की शब्द की आवाज़ें सुनाई देती हैं, जो शब्द है रुंझुन अनहदो, अनहद बाजे रुंझुन, कारे राम मेरा मन राता, लाल प्यारे राम। ये रुंझुन शब्द है, रुंझुन की आवाज़ है। और फिर किंगरी की आवाज़ सुनाई देती है, और ये किंगरी घट घट में सुनाई देती है, हर घट के अंदर किंगरी सुनाई देती है। अब बांसुरी को कौन नहीं जानता है, और इसकी आवाज़ किसने नहीं सुनी होगी, हम सभी ने सुनी है। बांसुरी की आवाज़ तो फिर बांसुरी की आवाज़ आती है, और फिर बांसुरी की ऐसी आवाज़ सुनाई देती है कि हमारा मन मोह लेती है। और फिर बीन का शब्द सुनाई देता है। अब जो ये आवाज़ें जिनके नाम हमने आपको बताए हैं, तो ये तो हमने आपको बाहरी तौर पर बताई हैं और आपने सुनी। और अगर हम प्रैक्टिस करेंगे और अंदर जाएंगे, अंदर जाकर जब हम 10वें द्वार पर पहुंच जाएंगे और बैठेंगे, तो फिर ये सभी आवाज़ें हमारे कानों में सुनाई देंगी। शंख, घंटा, रुंझुन की आवाज़ें, किंगरी, तो ये सभी आवाज़ें फिर ही हम सुन पाएंगे, वैसे नहीं। वैसे तो हम केवल कल्पना कर सकते हैं, जहाँ बाहरी तौर पर सुन सकते हैं। और अगर असलियत में सुनना चाहते हो तो फिर हमें सख्त प्रैक्टिस करनी होगी और अपने अंतर में उतरना होगा, फिर ही हम ये आवाज़ें सुन सकते हैं। और ये सभी आवाज़ें होती हैं, और इन आवाज़ों तक पहुँचने के लिए हमें वक्त के पूर्ण संत सतगुरु की शरण लेनी पड़ती है, उनका पल्ला पकड़ना पड़ता है। उनके बिना इन आवाज़ों को कोई भी नहीं सुन सकता। अंतर में जाकर बाहरी तौर पर तो चाहे कितनी भी सुनता रहे, मगर अंतर में इन धुनों को सुनने के लिए पूर्ण संत सतगुरु की जरूरत पड़ती है। फिर चाहे कितने भी ध्यान कर लें, कितनी भी भक्ति कर लें, ये नहीं सुनाई देती जब तक वक्त के पूर्ण संत सतगुरु का पल्ला नहीं पकड़ेंगे, जो कि खुद इन आवाज़ों को सुनते हों। क्योंकि वो जो नामदान देते हैं, गुरु मंत्र देते हैं, तो उस मंत्र में इतनी ताकत होती है कि जब व्यक्ति भजन की स्थिति में बैठता है तो वह सब कुछ ही भूल जाता है, और फिर उसका ध्यान पूरी तरह से जो अंतर में होने वाली धुनें हैं और जो ये प्रकाश है, तो वो इन्हें सुनने और देखने के लिए बड़ा उत्सुक रहता है और टकटकी लगाकर अंदर में ध्यान करता है। और फिर अपने आप परमात्मा इन धुनों को हमारे तक पहुंचाते हैं, और ये धुनें आवाज़ें सचखंड से आती हैं, सतलोक से आती हैं, उस परमात्मा के घर से आती हैं। और इन आवाज़ों को केवल वही सुन सकता है जो भाग्यशाली है, जो सतगुरु के हुक्म में रहता है। इसलिए अगर हम भी चाहते हैं कि हम भी शब्द धुन सुने, शब्द का प्रकाश देखें, तो फिर सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि जो सतगुरु ने हमें नाम दिया है, तो उस नाम को श्वासों श्वास जपना है। और फिर हम
कुछ भी पा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं और कुछ भी बन सकते हैं, मगर जरिया केवल नाम का सिमरन भजन है, क्योंकि शुरुआत नाम के सिमरन से ही होती है और फिर जैसे जैसे सिमरन पकता चला जाता है तो फिर वैसे वैसे दुनिया के साथ हमारा मेलजोल कम हो जाएगा और फिर अहंकार भी चला जाता है और फिर हम अपने आप को सभी से नीचा मानना शुरू कर देते हैं। सभी में उस मालिक को देखते हैं और वो नहीं चाहते हैं कि किसी का दिल दुखे। तो भाई ये जो शंख की और घंटे की जो आवाज़ें हैं तो ये उस परमात्मा की आवाज़ें हैं और ये परमात्मा के घर से ही आती हैं, सचखंड से ही आती हैं।